भैया आईफोन कितने का है? 199 बताओ तो जरा। ले देखो। शाम का वक्त था। मैं जब अपने फोन में इंस्टाग्राम पर दोस्तों की स्टोरी को स्क्रॉल कर रहा था, तभी अचानक मुझे अमेज़न का स्पॉन्सर पोस्ट दिखाई देता है। उस पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो मैं क्या देखता हूँ, आईफोन 15 प्रो मैक्स या सैमसंग गैलेक्सी S24 अल्ट्रा मात्र 200 रुपए में मिल रहे हैं। दाल में कुछ काला है। फिर थोड़ी खोजबीन के बाद पता चलता है कि ये तो नो कैश ऑन डिलीवरी। बाल बाल बच गया रे देवा। अगर आपको भी ये बवासीर कहीं मिला हो तो इससे दूर रहिए।